ये लैपटॉप में एक साउंड है, देखो ये हम USB कनेक्ट मोबाइल में करेंगे, ये कनेक्ट हुआ। ये कौन है बे? देखो लैपटॉप का साउंड ये बजा। फिर एक USB केबल हम खोलेंगे, देखो ये गड़बड़ है बाबा। आप लोग भी ये लगा सकते हैं, बहुत इजीली ये लगाना है। मैं फिर से देखो खोस रहा हूँ, बजेगा। ये कौन है बे? बहुत इजीली ये लगाना है। इसमें और कुछ नहीं, आप कोई भी म्यूजिक डाउनलोड करो, जो नोटिफिकेशन लगाना है अपने लैपटॉप के सेटिंग में आओ। लैपटॉप की सेटिंग में आने के बाद साउंड में चले जाओ, सिस्टम में जाओ। सिस्टम में जाने के बाद साउंड में जाओ। साउंड में जाने के बाद किसी के लैपटॉप में क्या होता है, मोड साउंड, नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे मोड साउंड आता है। मेरे में मोड साउंड नहीं, यहाँ पे साउंड कंट्रोल बार है, इस पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे साउंड्स पे क्लिक करें। साउंड्स पे क्लिक करने के बाद नीचे थोड़ा स्क्रॉल डाउन, यहाँ पे आने के बाद देखिए यहाँ पे डिवाइस कनेक्ट आ रहा है, दिख रहा है, डिवाइस कनेक्ट एंड डिवाइस डिस्कनेक्ट। डिवाइस कनेक्ट करने का, USB डिवाइस कनेक्ट करने का साउंड चाहिए, इस पर क्लिक करो और इसके बाद ब्राउज में जाओ। और जो भी गाना आपको, जो भी नोटिफिकेशन साउंड लेना है वो साउंड सेलेक्ट करो और ओपन करो और अप्लाई कर दो, ये हो जाएगा। बट इसमें एक प्रॉब्लम आएगा, आप लोग कोई भी अगर साउंड डाउनलोड करते हैं नॉर्मल MP3 में, वो इसमें सपोर्ट नहीं लेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे कि कोई भी अभी साउंड मैं डाउनलोड करता हूँ, कोई भी साउंड डाउनलोड कर लो। चलिए शुरू करते हैं। ये MP3 हम डाउनलोड कर रहे हैं। ये MP3 डायरेक्ट सपोर्ट नहीं लेगा, ये जो MP3 डायरेक्ट सपोर्ट ये नहीं लेगा जो हम अभी डाउनलोड किए हैं। देखो चलिए शुरू करते हैं। ये देखो यहाँ पे सेटिंग आते हैं, लैपटॉप का सेटिंग, लैपटॉप का हम लोग सेटिंग आते हैं, सिस्टम, साउंड, देन साउंड कंट्रोल पैनल एंड साउंड। डिवाइस कनेक्ट पर जाएंगे, डिवाइस कनेक्ट पर क्लिक किए, ब्राउज पे क्लिक किए। देखो अभी डाउनलोड्स किए थे, यहाँ पे आ रहा है डाउनलोड्स में। चलिए शुरू करते हैं। नहीं आ रहा है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमको पहले ये वेब आप कन्वर्टर वेबसाइट पर सर्च कर लीजिएगा। फर्स्ट जो वेबसाइट आएगा उस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपका जो भी फाइल है वो फाइल को सिलेक्ट कीजिएगा, जो भी डाउनलोड किए हैं। ये चलिए शुरू करते हैं। इस पर क्लिक कीजिएगा और इसको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करते वेब चुनना है, WAV वेब आपको ये सेलेक्ट कर लेना है। वेब सेलेक्ट करके यहाँ पे कन्वर्ट पे क्लिक कर देना है। कुछ टाइम लेगा, उसके बाद ऑटोमेटिक डाउनलोडिंग लेने लगेगा। डाउनलोड लेने लग गया। डाउनलोड ये हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद ऑटोमेटिक क्या होता है, उसके बाद आपको वो शो करना शुरू कर देगा। हम अभी प्लग आउट किए इसलिए ये साउंड आ रहा है। तो ये देखिए वेब में डाउनलोड हो गया। इसके बाद इसको कट करते हैं। सेटिंग में अब साउंड कंट्रोल बार, अगेन साउंड कंट्रोल बार के बाद साउंड्स, उसके बाद डिवाइस कनेक्ट। ये रहा डिवाइस कनेक्ट। डिवाइस कनेक्ट में आपको ब्राउज में जाना है, डाउनलोड्स में जाना है। देखिए आप, तो चलिए शुरू करते हैं। ये वाला फोल्डर आ गया, इसको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद नीचे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद ओके कर देना है। ये हो गया। अब ये साउंड आने लग जाएगा। देखिए हम ये कनेक्ट यहाँ पे कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। साउंड आ गया। उसके बाद प्लग आउट करते हैं यहाँ पे। अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। तो आप लोग भी ये ट्रिक आजमा के ये ट्रिक कर सकते हैं। लाइक करें और सब्सक्राइब करें।